हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ जी। राम राम जी सभी को। हैप्पी शिवरात्रि सभी को। और ये छोरी मुझे पैसे दे रही है। हैप्पी शिवरात्रि बोल दे सबको। हैप्पी शिवरात्रि। डांस कर रही है, तांडव कर रही है क्या? और अभी हम मंदिर में जा रहे हैं, नहा धो करके रेडी हुए हैं। और ये वाली साड़ी पहनी है रेड कलर की। और अभी जाएंगे मंदिर में, जिया को लेकर जाएंगे साथ। आज ये स्कूल नहीं गई, इसकी तबीयत खराब थी इसलिए, है ना। तो चलिए मंदिर में चलते हैं, बाद में बात करेंगे आपसे। रीना मम्मी बंद कर दो।
ये तो अपना है ही घर। हाँ थोड़ा सा पूरी बुक देख रहे हैं आपकी दादी आप भी देख सकते हैं। गधा और गधी की शादी होगी शायद। ऊपर से पानी टपक रहा है, देखो छोटा छोटा। हाँ देखो तेरे ही हाथों से टपका होगा। इसके हाथ